कैसे वेलकम बैक टू। आज हमारे वहाँ हो रही थी बारिश, तो यहाँ पे है इतने खतरनाक बादल आ गए। ये पूरे में बादल है और ये आज ही का है, तो देखना बारिश भी होने लग गई गाइस। दिखाते हैं, यहाँ पे देखो आवाज़ आ रही होगी, बारिश भी होने लग गई है। देखो खतरनाक वाली अभी स्टार्ट हुई है जस्ट। तो ये देखो गाइस, हवा के भी आए होंगे, पर यहाँ पे बारिश हो जाती है। अभी थोड़ी देर में रुक भी जाएगी, 2 मिनट के अंदर रुक जाएगी बारिश। तो अभी ओले नहीं पड़ रहे हैं यार मम्मा, ओले नहीं पड़ रहे हैं। ये देखो ये अभी तो मैं यहाँ पे हूँ और यहाँ पे अभी ओले नहीं पड़ रहे हैं, ये अच्छी बात है। तो मैं यहाँ से अभी ब्लॉग बना सकता हूँ ताकि कैमरे में लगे ना आएगा कोई भी दाग। तो अभी ब्लॉग तो बन रहे हैं और इतनी मोटी देती है, देख लो इतनी मोटी बूंदे, इतनी मोटी बूंदे कर रही है। और ये हमारा फोन खराब कर रहा है। नहीं कर रहा हूँ गाइस, नहीं हो रहा है। ये देखो इतने सारे फूल लगे हैं हमारे वहाँ। देखो ये देखो इतने सारे के सारे फ़ोन है, वो फ़ोन है। ये देखो इतने सारे गमले, ये बारिश हो गई बहुत खतरनाक वाली। मैं तो जा रहा हूँ खतरनाक, अरे खतरनाक वाली बारिश। देखो गाइस यहाँ पे पूरे में ये देखो, अरे मम्मा क्या कर रहे हो। ये देखो इतने खतरनाक बारिश हो रही है। ये मेरे पापा तो हमारी बारिश हो गई बहुत खतरनाक वाली। देखो ये देखो इतने खतरनाक वाली बारिश हो रही है, पूरे में इतनी खतरनाक बारिश हो रही है गाइस। अच्छी बात है, शेड था तो हटो काला हो गया पूरा कैमरा, काला हो गया। ये यहाँ पे कोई बात नहीं, नीचे दिखा दूंगा मैं आपको। कहाँ पे लगाओ मेरी साइकिल। ये देखो इतनी खतरनाक बारिश हो रही है, कहाँ पे लगाओ मेरी साइकिल। फिर खतरनाक भाई ओले पड़ने लग गए साइड से। ये देखो इतनी खतरनाक बारिश हो रही है गाइस, स्टार्ट हो गई है बिल्कुल इतनी खतरनाक बारिश है। ज़्यादा हवा की आवाज़ आ रही होगी गाइस आपको, पर कोई बात नहीं आई। ये दादा की साइकिल है और ये मेरी साइकिल है, का स्टैंड टूट गया। और वहाँ पे देखो सब लोग कपड़े निकाल ले अपने, इतने खतरनाक चीज़ें हैं। तो अभी देखो ये पर सब्सक्राइब करना। देखो ये बारिश इतनी खतरनाक हो चुकी है गाइस। अब आपको ऊपर जाके दिखाते हैं कैसा है मौसम है ये इसमें बारिश है अभी, तो बारिश तो होगी यार। ओ भाई साहब देखो सारे लोग भूखला गए भाई। ये देखो ये दादा टीवी का प्लग निकालो। अभी तो मैं व्लॉग बना रहा हूँ। हवा तिरछी आ रही है ना बारिश, ये पूरा अंदर को ही आएगा। ये हाँ तो तिरछी आएगी। व्लॉग हो रहा है भाई, ये खतरनाक पीछे दिखाते गाइस आपको। पीछे तो आपने दिखाया ही नहीं अभी हमारे वहाँ कैसा हाल होता है पीछे। ये देखो गाइस बिल्कुल पीछे भाई, ये देखो
जो आपको धूल उड़ती हुई दिख रही होगी ना, वो बारिश है असल में। आपको लाइट खोल के दिखाता हूँ। ट्यूब है, मेरा हमारा खतरनाक भाई बारिश हो रही है। आज तो मैं आराम से एक गेमिंग वीडियो डालने वाला था, लाइट चली गई, सारा सेटअप भी हो गया था। दिखाता हूँ आपको, मैं पूरा सेटअप कर रहा था मैं। गेमिंग कंप्यूटर नहीं हुआ अभी। ये देखो, ये पूरे में मैंने पियानो वानो लगा रखा है। इससे मैं माइक दिखाता हूँ मैं अभी आपको। माइक से हम लोग आवाज़ प्रोड्यूस करते हैं। ये एक माइक, लाइट जा रखी है तो अभी ऐसा हो रखा है। इसका एक ही प्लग है गाइस, इसका एक ही प्लग है। हाँ, ये रहा इसका एक ही प्लग। ये एक ही में कनेक्टेड है तो इसको सीधा ऐसे लगा देते हैं, इसको सीधा ऐसे, तो ये चार्ज लगे हो जाता है। मैं आराम से कर रहा था तो लाइट चली गई। हमारे रूम में आपने वाला एक भी व्लॉग में नहीं देखा होगा, पर आज देख रहे हो आप। तो ये है हमारा फैला हुआ है, वैसे अलग बात है। ये पूरे में भाई, पूरे में वो रखी हुई है बारिश। अरे पानी का है। मैं एक वीडियो बनाने वाला था, तभी भाई साहब लाइट जानी थी। ये हमारा, मैं भी पानी पी रहा हूँ। पानी तो मैं पी रहा हूँ यार आराम से, पर बारिश हो रही है खतरनाक। बाहर जाऊँगा ना हालत ख़राब हो जाएगी। बढ़िया घर के अंदर बैठे रहो आराम से। बारिश स्टार्ट हो गई भाई, खतरनाक वाली। मैं तो वैसे आराम से पसरा रहता हूँ अपने रूम में मस्त है। जो करना भाई करो भाई। इन्वर्टर लगा भाई, इन्वर्टर लगे तो कैसे कुछ यूज़ करेंगे उसका। सिंपल वाली लाइट जला लेता हूँ। मैं दद्दा की बनाई थी एक फ़ोटो भाई साहब, इन्वर्टर लगाया भाई साहब, फुल मजे थोड़ा लूँगा उसका, है ना। तो अभी तो लग रहा भाई साहब। अभी आपको एक और चीज़ दिखाते हैं। पीछे दिखा दो, पीछे दिखा दो, पीछे दिखाता हूँ भाई। ये देखो भाई, ये पीछे असल की बारिश है। आवाज़ आ रही होगी बहुत तेज बजती है, असल की बारिश है ये भाई। भाई साहब खतरनाक बारिश हो गई आज, खतरनाक बारिश। बाहर दिखाते हैं आपको, इतनी खतरनाक भाई। देखो भाई, ओले तक पड़ने लगे हैं पर नहीं लग रहे हैं भाई साहब। इतनी खतरनाक बारिश है भाई। ये देखो, हाय ठंडा ठंडा। ये देखो, आधी रात तो हवा की आवाज़ आ रही होगी गाइस आपको। अरे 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 अरे, ऐसा लग रहा है मम्मा, मम्मा, ऐसा लग रहा है पूरे में धूल ही धूल उड़ रही है पर पानी है पूरा। ये वहाँ भी पीछे भी बंद करो, पीछे भी बहुत खतरनाक हो रखा है अभी। पीछे भी हो रखा है खतरनाक। अरे भाई, बारिश हो गई पूरे में, बारिश हो गई पूरे में, बारिश हो गई पूरे में। बारिश हो रही है अभी। अरे भाई लाइट बंद करो यार अंदर की। मैंने देखो आता हूँ मैं आपको। ये देखो गाइस, इतनी खतरनाक बारिश आई। तो पूरे में तो झोंका जैसा आ रहा है। ये पूरे में भाई व्लॉग लग रहा है पूरा,
व्लॉग नहीं भाई, तुमने कभी देखा भी नहीं होगा। अरे भाई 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 क्या हो रहा? मम्मा बाहर पूरी मिट्टी ऐसी उड़ रही है। Oh my God, तो मेरा फोन खराब मत किया ना, लोड मत करोगी। अरे हैंग नहीं हो रहा कोई फोन पर। मजीलो भी नहीं दो। ये देखो तो नाक हो गया भाई बाहर। हाँ दीदी दो मजीलो मिली लो, मजीलो खा लो। मैं तब से आप खा लो। खा लो एक एक में से आधी आधी नहीं पापा को आधी एक अलग से देना। तो दे लो, ले लो। इतनी खतरनाक बारिश हो रही है, क्या तो मैं आपको बताऊं यार। चाय की पूरी भाई तो मौज हो रही है। ये पूरे में ऐसा लग रहा है तो ठंडा ठंडा। अरे मम्मा ने वो बंद कर दिया। अरे नहीं आएगा वो पानी, नहीं आएगा। मम्मा दादा पीछे भी करो, पीछे और खतरनाक होगा। पीछे तो रियल बारिश होती है। अरे यार बंद वाली बना, इन्वर्टर वाली नहीं जलाते, इन्वर्टर में तो यूज होता है। तो यार बड़ी आफत हो गई। 2 मिनट के लिए रुको भाई। क्या बंद? हाँ वो मैंने जलाई नहीं है, मैंने तो पीछे से जलाई है। क्या क्या हो गया? पानी आ रहा अंदर पूरे में, पता नहीं चला। अरे वहाँ पीछे भी हो रखा है मम्मा। फिर तो ये पूछने आ रहा था कि पीछे बंद करना है। मैं तो ये पूछने आया था। यहाँ थोड़ी आ रहा, आ रही है, आ तो रहा है थोड़ा। बारिश हो जाएगा। ये देखो खतरनाक बारिश। ओले पड़ रहे हैं, ओले पड़ रहे हैं। हाँ आम गिराएगा या आम का बॉल, आम की फसल को नुकसान पहुंचा। अब देखो हम लोग घर के अंदर है भाई, मजा हो रहा है। और ये बड़ी अच्छी बात है इन्वर्टर, ये तो सही है भाई। आराम से साइड में बैठ गया। क्या हुआ? या तो मजे हो रखे, इतना खतरनाक पानी आ रखा है इसमें तो है बहुत ज़्यादा। हाँ पानी तो बहुत ज़्यादा आ गया इसमें, बहुत ज़्यादा पानी आ गया। दादाजी के कमरे में तो बाढ़ आ रही थी। हाँ मैं भीग गया ना। यहाँ पे अच्छी बात है। मनु इसकी बैटरी खत्म मत कर भाई। अरे 2 मिनट बाय।